दोस्तों आज हम करने वाले हैं जेब्रॉनिक नाइट्रो प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। पर्सनली अगर बात करूं तो मुझे काफी दिनों से एक मैकेनिकल कीबोर्ड वो भी आरजीबी वाला चाहिए था और फाइनली मेरे पास में आ चुका है जेब्रॉनिक का नाइट्रो प्रो जो आता है ऑटिमो रेड स्विचेस के साथ में। तो चलिए सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, उसके बाद में इसकी कुछ की स्पेसिफिकेशन मैं आपको बताता चलूंगा। दोस्तों बॉक्स को हमने ओपन कर दिया है और बॉक्स के अंदर सबसे पहले ये कीबोर्ड निकलता है जो इस तरह के कवर के साथ कवर्ड है, तो इसको जो है बाद में हम देखेंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको इस तरह के सी टाइप चार्जिंग केबल जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है और लेंथ भी काफी अच्छा है, एक यूजर मैनुअल के लिए क्यूआर कोड और एक स्विच रिमूवर। तो बॉक्स के अंदर बस इतने ही। ये है इसका कीबोर्ड जो है उभरे हुए हैं और वेट के मामले में काफी ये हेवी सा लगता है। कीबोर्ड के बैक साइड में दो हाइट एडजस्टर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, एक बड़ी वाली और एक छोटी वाली। तो जिस तरह से भी चाहें आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। 4 रबर ग्रिप फ्लैट सरफेस पे यूज करने के लिए। यहाँ पर सी टाइप कनेक्टिविटी पोर्ट दिया हुआ है जिसे हमें इस केबल के थ्रू अपने पीसी लैपटॉप के साथ में कनेक्ट करना है। तो चलिए सबसे पहले इसको जो है हम कनेक्ट कर लेते हैं। भाई वायर की लेंथ काफी लंबी है और बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और भी मिल जाता है कि केबल को आप किस तरह से अपने हिसाब से रख सकते हैं। यहाँ पर सेंटर से भी रख सकते हैं या फिर आप अगर साइड से भी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर इस तरह का बना हुआ है। तो भाई यहाँ मैं इसे अपने हिसाब से सेट कर देता हूँ। ये तो हो गए अनबॉक्सिंग। अब इसकी कुछ की स्पेसिफिकेशन या फिर फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों ये एक फुल साइज लेआउट वाला मैकेनिकल कीबोर्ड है जो आरजीबी लाइट के साथ में आता है। इसमें आपको ऑटोमी के रेड स्विचेस देखने को मिलेंगे जो रिमूवेबल है। इनकेस अगर फ्यूचर में कोई स्विच काम नहीं करता है या फिर खराब हो जाता है तो इसे आप रिप्लेस भी कर सकते हैं। अमेजोन पे ये इजीली मिल जाता है। इस कीबोर्ड में आपको 98 कीज देखने को मिलेंगे जिसमें 11 इंडिकेटेड मल्टीमीडिया कीज है जिसकी पोलिंग रेट 1000 हर्ट्ज है। यह हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ कीबोर्ड है। बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है। इसमें आपको 19 एलईडी मोड्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको सारे मोड्स दिखा देता हूँ। इसके अलावा दोस्तों इसका एक सॉफ्टवेयर भी आता है जो जेब्रॉनिक के वेबसाइट में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और उस सॉफ्टवेयर के जरिए इसमें बहुत सारी कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो वहां पर आपको माइक्रो का भी ऑप्शन मिल जाएगा और कीज वगैरह को भी जो है कस्टमाइज कर सकते हैं। दोस्तों ये गेमिंग कीबोर्ड तो है ही मगर इसको डे टू डे लाइफ में भी काफी अच्छे से यूज कर सकते हैं, काफी यूजफुल है। यहाँ पर आपको अलग से न्यूमेरिक की मिल जाता है जो बहुत सारे मैकेनिकल कीबोर्ड में मिसिंग रहता है। इसमें आपको इंडिकेटर लाइट्स भी मिल जाएंगे जिसमें आपको नम लॉक, कैप लॉक, विंडो लॉक और ऑल लॉक के इंडिकेटर लाइट्स मिलते हैं। कीज की प्लेसमेंट काफी अच्छी है। कॉम्पैक्ट साइज का ये कीबोर्ड है। दोस्तों आप अपने कंप्यूटर या पीसी लैपटॉप के लिए एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड लेना चाहते हैं तो इस कीबोर्ड को आप परचेस कर सकते हैं। परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका जो प्राइस है 199 रुपीज का है। इस कीबोर्ड की क्लिक की साउंड भी काफी साइलेंट है। तो एक बार आपको इसका साउंड टेस्ट भी सुना देता हूँ।
तो दोस्तों ये था जेब्रॉनिक नाइट्रो प्रो मैकेनिकल कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।